जाती सर्दी बीमार बच्चे, सर्दियाँ जब आती हैं जब भी बच्चे बीमार, सर्दी जब जाती है जब भी बच्चे बीमार। तो आज मैं लेकर आई हूँ बड़ा मज़ेदार सा कावा, जो कि आप बच्चों को नज़ले खांसी ज़ुकाम में दे सकते हैं ताकि आप महंगी महंगी दवाइयों से बचे रहें। जिसके लिए हमें चाहिए 2 गिलास पानी, ये आप 1 साल से बड़े बच्चों को इजीली दे सकते हैं। इसमें हम डालेंगे बिल्कुल 1 से 2 चुटकी पत्ती। सीने की जकड़न, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, बच्चों को जो भी मसले मसाइल रहते हैं सर्दियों में, उसके लिए बहुत ही मज़ेदार सी ये टोटका है जो कि आप आसानी से बच्चों को पिला सकते हैं। इसमें डालेंगे हम 2 से 3 इलायची, एक चुटकी ले लेनी है यहाँ पे आपने अजवाइन, जो कि बलगम ख़त्म करने में बहुत ही मुफीद साबित होता है। थोड़ी सी यहाँ ले लेंगे 1 चुटकी के बराबर सौंफ, जो 2 छोटे टुकड़े मैंने यहाँ पे लिए हैं अदरक के, जो कि गले की ख़राश के लिए बहुत ही मुफीद होता है। 1 छोटा टुकड़ा लिया है यहाँ पे दालचीनी, और यहाँ लूँगी मैं 2 लौंगे। अच्छा, इसको इतना पकाना है कि पानी आपका 1 कप के बराबर रह जाए पकने के बाद। और बच्चे को, आप 1 साल से बड़ा बच्चा है तो आप उसको जो है 2 से 3 चम्मच दिन में 2 से 3 दफ़ा दे सकते हैं। और अगर बड़े हैं तो उसको आप जो है 1 कप और आधा कप जो है दे सकते हैं पीने के लिए। इससे बहुत अच्छा गले में आराम आता है, सुकून मिलता है पीने के बाद। अच्छा, यहाँ ना हमारा कावा बन के हो चुका था बिल्कुल तैयार। इसमें डालेंगे हम मिठास के लिए शहद, 1 टीस्पून आप शहद डाल सकते हैं। अच्छा, शहद जो है आप 1 साल से बड़े बच्चे के लिए ही इस्तेमाल करिएगा, इससे ज़्यादा छोटे बच्चे के लिए आप इस्तेमाल नहीं करिएगा। उम्मीद है आज की ये नानी दादियों वाले जो टोटके होते हैं आपको पसंद आए होंगे। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, बच्चों का बहुत ख्याल रखिएगा। जाती भी सर्दियां हैं, बच्चे बीमार ना हों। खुदा हाफ़िज़।